अच्छा, आज खुडिया मंडी में बड़ा एंजॉय किया यार। उसकी वजह ये थी कि जो राज आज मुझे पता चला है ना इन बीतल बच्चों के बारे में, वो मुझे भी नहीं पता था। अच्छा, सारी बात करने से पहले ना आपको मैं प्रिंट दिखाता हूँ इनके। पहले प्रिंट देखिए कि इनमें प्रिंट कितने सारे आए हुए हैं आज। अच्छा, नंबर 1 पे क्यूटी सा जो खड़ा हुआ है ना, इसको तो सर्दी लग चुकी है। नंबर 2 पे ये डब्बे में प्रिंट देखिए, अभी सर्दी लगने जा रही है। अच्छा, तीसरे नंबर पे फुल ब्लैक देखिए, माशाल्लाह। और ये साथ इसको आप नागरा डब्बा कह सकते हैं। ये भी शेरा प्रिंट में आ गया। और ये भी ब्लैक में छोटा सा टांगों में डब्बा। ये चीना खड़ा हुआ है, ये साथ शेरा प्रिंट आ गया। ये भी शेरा प्रिंट आ गया, ये भी शेरा प्रिंट आ गया। ये आ गया ब्लैक। ये वाइट डब्बे में देखिए, ये चीने कानों वाले देखिए, माशाल्लाह प्रिंट आपने देखते जाना आज कितने। अब इसकी टांगों में छोटा सा डब्बा है ब्लैक, और ये सारे फुल ब्लैक। ये देखिए, ये फुल ब्लैक, इनके कान भी बड़े बड़े हैं। अब वो राज की बात जो मैं आपको बताना चाह रहा था ना, वो अब आपने सुनना है कि सारे भाई कहते हैं कि ये जो है ना, मंडियों से इस वक्त बकरे ख़रीदने चाहिए और छोटे बच्चे लेके रखने चाहिए। ये बच्चे जब वो देखते हैं ना, तो कहते हैं कि बीतल बच्चे नज़र आ गए। और जो साहीवाल वाले बंदे दिखाते हैं, ये देखिए, ये इनके नाड़ू लटक रहे हैं। ये इत्तफाकन एक बकरे का नाड़ू नज़र आ रहा है आपको। इनसे जब मैंने पूछा है इनकी एज कितनी है, तो भाई ने बताया कि 2 से ढाई महीने। नाड़ू लटकता आपको नज़र आ रहा है। एक आपने ये बात समझनी है कि इसकी नाक बह रही है। शुरू में मैंने बताया ना आपको कि इसको सर्दी लग चुकी है। ये बीमार हो चुका है बच्चा, इसको सर्दी लग चुकी है। हालांकि मेंगने कर रहा है अभी, लेकिन इसको रिकवर करना ना थोड़ा सा मुश्किल होगा। अब ये स्टार्टिंग में है, इसको अभी लगने जा रही है सर्दी। ये देखिए, ये भी खड़ा हो गया आराम से, इसकी आंखों से पानी बहना शुरू हो गया। ये नेचुरल बात है, मंडियों में अगर इस तरह से रखेंगे तो फिर इनको सर्दी लगेगी, क्योंकि मौसम भी इस तरह का है। अब राज की बात बताए क्या, ये जो बीतल बच्चे हैं ना, ये आते कहाँ से हैं? ये इतने सारे प्रिंट जब आप साहीवाल में देखते हैं तो आपको नज़र नहीं आते, लेकिन आप जब खुडिया मंडी में, पत्तों मंडी में, लाहौर मंडी में देखते हैं, तो ये बच्चे जहाँ पे आए होते हैं ना, तो इनके इतने सारे प्रिंट आते हैं। और इनकी ऐसे महसूस होता है जैसे जत यानी कि बाल नज़र आते हैं आपको, कि इनके टांगें, ये देखिए मोटी मोटी टांगें लग रही हैं ना आपको, ये इनके बाल हैं। अब ये बच्चे आते हैं चोलिस्तान से। चोलिस्तान से जो ये बच्चे आते हैं ना, इनको आप बीतल कह सकते हैं, लेकिन क्वालिटी वाइज जो साहीवाल के, फैसलाबाद के बीतल है ना, ये उन जैसे नहीं है। अब ये तैयार कैसे होते हैं और ये मिलते कितने के हैं, आपको इनमें फ़ायदा भी होता है या नहीं होता, ये बातें समझने वाली हैं। अब ये मिल तो जाते हैं सस्ते, तकरीबन 20 से 25,000, 30,000 एज के हिसाब से ये मिल जाते हैं। अब देखिए, ये तकरीबन 20 बच्चों की लाट है, और ये 20 के 20 मुख्तलिफ प्रिंट हैं, बहुत ही खूबसूरत नज़र आने वाले। अब होता क्या है, जो इनमें बच्चा होता है ना एक्टिव, जो हड्ड पैर का खुला होता है, वो बच्चा आपको फ़ायदा देता है। मसलन कि ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ना सारे बच्चे, इनमें से मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्टिव कौन कौन से हैं, कौन से बच्चे लेने वाले हैं। और जब आप उनको खुराक खिलाते हैं ना, अच्छी खुराक, तब ये तैयार इस तरह के होते हैं कि ये बड़े बकरों में शुमार होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन ये ओरिजिनल बीतल नहीं होता। अगर मैं चाहूँ ना, तो मैं ये बच्चे इनसे फ़र्ज़ करें 20 के 20 भी लाट के हिसाब से ले लेता हूँ, और मुझे ये 17-18 हज़ार के भी मिल जाते हैं, और मैं अपने पास ला के इनकी वीडियो बनाता हूँ ना, उन बंदों की तरह जो शुरुआत ऐसे करते हैं। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, ब्रीडर बच्चे आ गए जी, बीतल में ब्रीडर बच्चे आ गए। अगर इस तरह से शुरुआत करके मैं वीडियो बनाऊँ और ये दिखाऊँ कि ये इस तरह के बड़े बड़े बकरे तैयार होंगे, तो भाई मेरे भी महंगे बिक सकते हैं। लेकिन होगा क्या, वो बकरे, ये जो बकरे आपको बड़े नज़र आ रहे हैं ना, आज इनका भी सौदा दिखाता हूँ आपको कि ये कितने के सौदे हो रहे हैं। यहाँ पे लाइव दिखाऊंगा सौदा भी आपको। अगर इस तरह के बकरे तैयार करें ना, आपके बड़े बड़े हो जाएंगे जैसे हमारा युमन है, तो वो इस तरह से तैयार नहीं होंगे। उसकी वजह यह है कि ये ओरिजिनल बीतल नहीं होते, लेकिन हाँ,
ये कुर्बानी के लिए तैयार किए जा सकते हैं। अब ये जो आपको नागरा डब्बा में यानी कि ये शेरा प्रिंट में नज़र आ रहे हैं ना बच्चे, ये बच्चे प्रिंट वाइज ये इस तरह के अगर आप प्रिंट लेके रखते हैं ना, मिक्स प्रिंट, फ़र्ज़ करें आप 10 बच्चे ले लेते हैं तो 10 बच्चे अगर ये 20,000 का भी बच्चा है ना तो 2 लाख में जो 10 बच्चे आपके होंगे ना वो बहुत अच्छी प्रॉफिट आपको दे सकते हैं ईद पे जब सेल करेंगे आप। लेकिन अगर आप कहें ना कि इनकी आप ब्रीड आगे लेंगे और इनसे जो है ना बकरियां मेड करवाएंगे तो बड़े बड़े हैवी ब्रीडर आप तैयार कर सकेंगे, तो ये वो वाली नस्ल नहीं है। ये चोलस्तानी बीतल है, चोलिस्तान से ये बच्चे आते हैं और ये बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं। इनको जो है ना चंद दिनों के बच्चों को माँओं से जुदा करके दे दिए जाते हैं। इनको पालना दूध पे थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि ये बीमार जल्दी हो जाते हैं, माँ के बगैर होते हैं, इलाका इनका चेंज होता है। अगर बीतल हो ना ओरिजिनल साहिवाल के या फैसलाबाद के, वो सरवाइव करते हैं, ये भी सरवाइव करते हैं। लेकिन अगर बंदा कारीगर हो, अगर बंदा हर चीज़ को समझने लग गया हो, तजुर्बा हासिल कर लिया हो कि इनको कितनी खुराक देनी है, इस पे मुकम्मल वीडियोस मेरे चैनल पे मौजूद हैं। आप खुराक की वीडियोस देखिए और इनको पाल सकते हैं। अब बात आती है कि जो भाई ये खूबसूरत प्रिंट लेना चाहते हो, क्योंकि इनको देख के दिल में ख्याल आता है कि यार ये रखने चाहिए, वाकई ये बड़े खूबसूरत प्रिंट बन जाते हैं जब ये बड़े होते हैं ना, बहुत प्यारे बकरे लगते हैं, बड़े बड़े कान होते हैं, लंबे लंबे बाल होते हैं और ये प्रिंट वाइज बहुत खूबसूरत होते हैं, अच्छे लगते हैं। जो भाई इनको तैयार करना चाहते हैं ना और कहते हैं कि जी हमें सस्ते बकरे लेने चाहिए, तो वो राब्ता करके मुझे बता सकते हैं। मैं उनके लिए फ़र्ज़ करें ऐसी लाट जब आएगी मेरे सामने आया करेगी, उनमें से अच्छे बच्चे निकाल के भाइयों तक पहुंचा दूंगा, इतना मैं कर लूँगा। अब सारी सूरत हाल आपको बताना ज़रूरी है कि ये ओरिजिनल बीतल नहीं चोलस्तानी बीतल होता है और ये किस तरह का तैयार होता है। अब वीडियो में आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। इसके बाद अगर कोई भाई कहे ना कि मैं ये रखना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा कि रख ले, कम पैसों में आने वाले ये बकरे हैं और अच्छे तैयार भी हो जाते हैं। अगर सही तरह से इनकी खिदमत की जाए तो बहुत बड़े बड़े बकरे भी इनमें से निकल आते हैं। लेकिन वो सिलेक्ट करने पड़ेंगे कि कौन सा बच्चा डबल हड्डी का है, कौन सा बच्चा तैयार होने वाला एक्टिव है और खुले हड्ड पैर का है। तो उसके लिए मैं हाजिर हूँ, जब भी आप मुझे कहें। इस वीडियो के बाद भी इन भाइयों से भी मेरी बात हो गई है कि जिस तरह के हम बच्चे कहेंगे आपने हमें निकलवा के लाने करने हैं, हमें देने करने हैं। तो बहुत सारे भाई हैं, 2 भाई तो हैं जिनके पैसे भी मुझे आ चुके हैं, तो उनके लिए मैंने इनमें से कोई पसंद नहीं किया। ये अगली टर्न में मैं उनको भेजूँगा, राशिद भाई को भी और जमील भाई को भी। और जैसे ही ये बच्चे अगली दफ़ा लेके आएंगे तो वो मैं आपको दिखाऊँगा कि वो मेरे कहने के बाद किस तरह के बच्चे आए हैं। और ये वीडियो आपने संभाल के रखनी है ताकि आप इनका जो है ना आपस में देख सकें कि यार फ़र्क क्या निकला। जो मैंने सिलेक्ट करके उनको कहा कि इस तरह के लाने हैं, उनमें फ़र्क क्या है, ये अगली दफ़ा मैं आपको बताऊंगा उस वीडियो में जब वो बच्चे आएंगे। तो जिस भाई को चाहिए होंगे वो रब्ता कर सकता है। जो भाई ओरिजिनल बीतल कह रहा है वो भी इंशाल्लाह अब शुरू होंगे, लेके आया करेंगे, फरवरी से शुरू कर देंगे।